कभी सोचा है भूख लगने पर पेट ऐसे गुड़गुड़ क्यों करता है? ये सिर्फ खाने की डिमांड नहीं है। असल में ये आपकी बॉडी की क्लीनिंग मशीन है। इस आवाज को साइंस में कहते हैं बोर्बोरिग्मी। ये तब होती है जब स्टमक और इंटेस्टाइन्स के मसल्स जोर से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। जब पेट खाली होता है, ब्रेन एक सिग्नल भेजता है जिसे कहते हैं माइग्रेटिंग मोटर कॉम्प्लेक्स। ये एक स्वीपिंग मोशन होता है जो बच्चा कुचा खाना, बैक्टीरिया और हवा को आगे ढकेल देता है। जब हवा पतले रास्ते से गुजारती है तो वहीं से निकलती है वो लाउड गुड़गुड़ आवाज। तो सच ये है, आपका पेट सिर्फ भूख नहीं दिखा रहा, वो अगले खाने के लिए जगह साफ कर रहा होता है। ये बिल्कुल नॉर्मल है, पैनिक करने की जरूरत नहीं। बस अगर इसके साथ पेन हो तो डॉक्टर को दिखाओ। और हाँ, क्या आपके पेट ने कभी बिल्कुल शांति में ये आवाज निकाली है? कमेंट करो और ऐसे ही सीक्रेट्स के लिए फॉलो करो लॉलजिक को।